ताजे ताजे फ्रेश आम। कितने रुपए किलो दे रहे हो भाई? ओ भाई साहब, ये इस बाग के मालिक है कि पता नहीं माली है, माली वो उतरे आ रहे हैं। ये मालिक ही है, वो तोड़ते हैं और ये बेचते हैं। कितने रुपए किलो दे रहे हो? पके पके आम अच्छे लग रहे हैं। ये कह रहे हैं बेचते नहीं है। हाँ, का बढ़िया बाग है, वाह। यम्मी मैंगो।